नमस्कार, एसएम ग्रुप ऑफ हीलिंग में आप सभी का स्वागत है। आज आपको बताया जाएगा सर्दी, खांसी और बंद नाक अगर हो तो प्राणिक हीलिंग द्वारा हीलिंग कैसे की जाती है, कौन कौन से चक्रस पे हीलिंग देते हैं। इसमें लगभग पूरा शरीर वीक हो जाता है तो आपको पूरी बॉडी का ऑरा क्लीन करना चाहिए और हीलिंग देनी है भ्रुगुटी चक्र पे, कंठ चक्र पे, छोटे कंठ चक्र पे, पिछले हृदय चक्र पे, फेफड़ों के दोनों साइड दोनों चक्रों पे और अगले व पिछले जलीय चक्र पे हीलिंग देनी है। ऑरा क्लीन करना है। एक बार हीलिंग देने के बाद 4 घंटे बाद आप दोबारा उनको हील कर सकते हैं। बीच बीच में आप उनकी जांच करते रहें कि ऑरा अच्छे से क्लीन हुआ है, ऑरा उनका कवर हो रहा है और बॉडी को रिलीफ फील हो रहा है, क्योंकि ऑरा जब आपका स्ट्रॉन्ग होता है तभी फिजिकली बॉडी को फील होता है जो भी आपके ऑरा में है। अगर ऑरा वीक है तो शरीर भी वीकनेस फील करता है। तो इस तरह से आप प्राणिक हीलिंग द्वारा इन चक्रस पे सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए आप हीलिंग दे सकते हैं। बुखार हो तब भी आप हीलिंग दे सकते हैं। तो इस तरह से आप प्राणिक हीलिंग से 4 घंटे के बाद एक बार हील करके 4 घंटे के बाद दोबारा आप हीलिंग दे सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।